ओलकफ कफ सिरप। आज हम बात करेंगे खांसी के शरबत पर। ये शदीद खांसी का शरबत है। जिन लोगों को खांसी सारा साल रहती है और शदीद बीमारी की वजह से खांसी आती रहती है, वीकनेस है और ब्रीथ प्रॉब्लम है, तो वो ये शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे डॉक्टर्स इसको शदीद खांसी के दौरे में इस्तेमाल करने का मशवरा देते हैं। ये आईवी एक्सट्रैक्ट लीव्स का बना हुआ है, यानी ये ग्रीन पत्तों का सत है। खांसी का शरबत खालिसतन कुदरती शिफा बख्श अज्जा आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट से निकाल कर बनाया गया है, जो कि खांसी और बलगम को निकालने में मदद करता है। ये शुगर फ्री है और शुगर के पेशेंट इसे आराम से ले सकते हैं। ये खांसी और सांस लेने में मुश्किलात और गले में खराश को दूर करता है। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस के साथ मुंसलिक आम शिकायत और गाढ़े बलगम को निकालता है।